हेलो गाइस, वेलकम टू माय ब्लॉग। आई होप आप लोग बढ़िया होंगे और मस्त होंगे। आज हम लोग पहाड़ के तरफ घूमने आ गए हैं, तो आपको मैं पहाड़ का व्यू दिखाता हूँ। आइए मेरे साथ और देखिए यहाँ पहाड़ का व्यू। शाम है, देख सकते हैं सनलाइट को भी।